दोस्तों, क्या आपको पता है कि अमेज़न जंगल इतना बड़ा है जिसमें यूनाइटेड किंगडम जैसा 23 देश समा सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसका एरिया 55 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और इसकी बॉर्डर की बात की जाए तो दिल्ली टू मुंबई हम 7 बार के चक्कर काट सकते हैं। और यही वो खतरनाक जंगल है जहाँ पे ग्रीन एनाकोंडा पाया जाता है। और हम जो अभी सांस ले रहे हैं उसका 20% अमेज़न फॉरेस्ट से ही आता है। 390 मिलियन पेड़ से भरा ये जंगल हमसे सिर्फ एक ही चीज लेता है, वो है कार्बन डाइऑक्साइड, और हमें जिसके बदले ऑक्सीजन प्रदान करता है। इसे रेन फॉरेस्ट इसीलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ हरदम बारिश होता रहता है। ये जंगल इतना घना है, जब बारिश होता है तो बारिश के बूंदे जमीन तक आने में 10 मिनट का समय लेता है। और यहाँ 16,000 पेड़ की प्रजातियां पाई जाती है और 380 अजीबोगरीब जानवर की प्रजातियां पाई जाती है।